अबाबील परिंदे की हैरान कर देने वाली खूबियां जानकर आप भी दंग रह जाओगे। अल्लाह ने अपनी कुदरत से ताकतवर हाथियों की पूरी फौज को एक छोटे से परिंदे के झुंड से तबाह कर दिया। ये कोई आम परिंदा नहीं बल्कि अबाबील है। अरबी में अबाबील का मतलब है पक्षियों का झुंड और इसका असली नाम है स्विफ्ट। इस परिंदे की उड़ान की ताकत अल्लाह की बनाई अजीब मिसालों में से एक है। ये परिंदा 10 महीने तक बिना जमीन पर उतरे आसमान में उड़ता रहता है, हवा में ही खाता है, पीता है, सोता है और यहाँ तक कि शादी भी हवा में ही करता है। और सबसे ज्यादा हैरानी की बात, ये बिना रुके लगातार 40 घंटे तक उड़ सकता है। बेशक ये अल्लाह की ही कुदरत